نحمده ونصلي على رسول الكريم أما بعد، أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ألا إن أولياء الله لا خوف عليهم ولا هم يحزنون، الذين آمنوا وكانوا يتقون، لهم البشرى في الحياة الدنيا وفي الآخرة لا تبديل لكلمات الله، ذلك هو الفوز العظيم. صدق الله العظيم. حضرت مولانا شاہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ہمارے شیخ ولائے کے متعلق اکثر بیان فرماتے رہتے تھے. یہ ہم جس کو چاہیں ولی کہہ دیں، وہ ولایت کے احاطے سے نکال دیں، یہ غلط ہے. اللہ تعالیٰ نے جیسے سب کچھ بیان کیا، اپنے اولیاء اللہ کی نشانیاں بھی بیان فرمائی ہیں، ہمارے اوپر نہیں چھوڑا ہے. جانتے وہ اوپر رہتے تھے اور نیچے سڑک دیکھا ہوگا، کہتے ہیں کہ اب تو یہ ہے کہ نیچے گئے ننگ دھڑنگ آدمی کسی کو دیکھا، سمجھے یہ ولی. اتنی جہالت مسلمانوں میں آ چکی، بہت سخت ولی. کہا ولایت جیسی چیز اس کو کس پر چسپا کرتے ہیں؟ ننگ دھڑنگ لوگوں پر. وہ ان کا نا زندگی کر رکھے، زندگی کو کافی وہ بھی ولی ہے، اللہ ہے جیسی ہے. بڑے بڑے لوگ اس میں مبتلا ہو جاتے ہیں. ایسا آدمی جو نماز تک نہیں پڑھتا اس کو بھی ولی کہتے ہیں. بہت سے واقعات ان کے سامنے تھے، اس بنا پہ ایک بار بہت شد و مست بیان کرتے تھے. آپ خود سوچو کہ ہر آدمی اپنے بچوں سے کہا جاتا ہے کہ یہ میرے دوست ہیں، یہ میرے دشمن ہیں، اور اللہ تعالیٰ اپنے دوست اور دشمن کی پہچان نہیں کرائیں گے؟ قرآن اس سے خالی نہیں ہے، بہت تفصیل سے بیان کرتے ہیں. الا ان اولیاء اللہ لا خوف علیہم ولا هم یحزنون. اس وجہ سے ہم لوگوں کو بھی ذرا غور سے سننا چاہیے، اور اسباب کو اختیار کرنا چاہیے جسے ولایت ہم پہنچ جائیں. حاصل اس کا یہ ہے، اللہ ولی الذین آمنوا، جو ایمان لائے اللہ کے وہ ولی ہیں. یہ ولایت عامہ تو ہر مومن کو حاصل ہے، ولایت عامہ ہر مومن. اللہ ولی الذین آمنوا، لیکن ولایت خاصہ کے لیے کچھ کرنا پڑے گا، وہ آ رہا ہے. ولایت عامہ اس وجہ سے ادنا سے ادنا مومن کی اب تذلیل نہیں کر سکتے، کوئی ولی ہے اللہ کا. خود نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے بیت اللہ شریف کو خطاب کر کے کہا، اے بیت اللہ تیری عظمت اپنی جگہ پر ہے، مگر یہ مومن کی عظمت تم سے کتنے گنے زیادہ ہے. نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم مسجد میں تشریف فرما تھے، ایک اعرابی آئے. اعرابی مانے دیہاتی ہیں، زیادہ پڑھے لکھے بھی نہیں تھے. آئے نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کھسکنے لگے، ہاں جی حدیث موجود ہے مشکا وغیرہ. حضور صلی اللہ علیہ وسلم کھسکنے لگے، اس آرام میں کہا یا رسول اللہ مسجد میں بہت جگہ ہے، بیٹھ جائیں گے. فرمایا کتنی بڑی بات کہ ایک مومن کے آنے سے اتنی بھی حرکت نہ پیدا ہو. یہ حرکت تمہارے ایمان کی وجہ سے ہے، مگر آج والا معاف کیجیے گا، خواص میں بھی یہ بات نہیں ہے، عوام میں کیا ہے. کوئی آوے جائے ٹس سے مس نہیں ہوتے، زیادہ سے جگہ بھی نہیں دیتے. میں دیکھتا رہتا ہوں یہ تفسو پھر مجالس، قرآن کہتا ہے نا مجالس میں تفسو. ویسا حضور کھسک جا رہے ایک عربی کے لیے، لیکن عالم کے لیے ایک آدمی بھی نہیں کر سکتا. یہ بہت یہ سب امت کے اندر بلائیں ہیں. اللہ تعالی ہم سب لوگوں کو صحیح معنوں میں امت محمدیہ بنائے. حضور فرما رہے ہیں ایک مومن کے آنے سے
अरबी थे वो। अभी किताब में हमारा ना कहा कि अगर फासिक मोमिन का नूर, ईमान का नूर अगर जाहिर कर दिया जाए तो सारे अरब मुनव्वर हो जाता है। कल कहीं सुना दूंगा उसको मैं। अगर फासिक मोमिन के नूर ईमान को शाय कर दिया जाए तो सारा अरब मुनव्वर हो जाएगा बिल्कुल ईमान का नूर। वही कारण फासिक हम फासिक हो तब भी उसका नूर, ईमान का नूर अलग है, सलात का नूर अलग है, रुकू का अलग है, वजू का अलग है। एक बुजुर्ग आए तालीम, एक बुजुर्ग कहें सब आए, वो जिक्र शगर करने लगे। कुछ देर के बाद उनको नूर नजर आया उसको पर, तो उन्हें जाकर हजरत मैं तो वासिल हो गया, क्योंकि नूर देखा मैंने, नूर बिल्कुल जाहिर फैला में कह लेना बेवकूफ, वो नूर तुम्हारे वजू का है, अभी तुमको कहा नहीं। सख्त मस्ती खुश मस्ती वजह बुलेतन पा रहे राहत बता भी आई, वो नूर तुम्हारे वजू का है। मालूम कि वजू का नूर अलग और नमाज का अलग, जकात का अलग। हमारे माँ मोहम्मद साहब बहुत कहते थे मोमिन की सुबह और किस्म की और शाम और किस्म की। सुबह की और होती है कैफियत और शाम की और, इफ्तार की और है और सहरी की और है। उलमा लिखते हैं सहरी की भी एक खास बरकत नूरानियत होती है सहरी। इस वजह से अल्लाह ने कहा खाओ पियो हो, देर हो जाए तब कहीं वक्त से बाहर ना हो जाए, लेकिन एक आदमी से खा सकते हो। जल्दी कर दिया कहीं मना कर दिया कि फली को तो खाया करो, बड़े इश्कार होते हैं सब समझ बुझे खाना चाहिए। इफ्तार का नूर अलग है, खास अल्लाह ताला की इताअत और फरमाबरदारी और अबदियत का मुजाहरा इफ्तार के वक्त होता है। सब कुछ मौजूद है, प्यास भी है भूख भी है, लेकिन नहीं अल्लाह का हुक्म नहीं है। कितना आप कहें मौलवी ये कहें कुछ कहें नहीं नहीं मिलते। हमारे मोहम्मद सा अजीब हाल था, बताया था एक दिन बैठे रहते थे हजरत अदान हो रही, कहा जब मना का मजमा सा के मस्जिद के अदान सुनाई तब करूँगा विस्तार। नूर मोमिन का नूर असल नूर है, अल्लाह के नूर से देखता है मोमिन, अल्लाह के नूर से देखता है। अल्लाह ताला हमको नूर ईमान से बरकत फरमाए, नूर ईमान। एक बुजुर्ग थे का इंतकाल हुआ, रात में देखते थे कोई आदमी नूर नजर आता था रोशनी और कुछ जिक्र वगैरह की आवाज, जाने किसी आदमी से पूछा कहा उनके नूर ईमान नूर ताक का असर अब भी उस कमरे के अंदर मौजूद है, गचे वो फर पड़ गए। अल्लाह याद रखो अल्लाह के दोस्तों पर न कोई अंदेशनाक वाकया पड़ने वाला है और न वो किसी मतलब के फौत होने पर मगमूम होते हैं। उनका हाल यही है, इस तरह भी कैफियत हो जाए कभी, लेकिन असल यही है कि जो चीज फौत हुई नहीं मिला अल्लाह का मसला। एक बुजुर्ग क्या लाल मिल गया था, लाल बहुत कीमती होता ना लाल दवाई, तो जब आया देखा अल्हम्दुलिल्लाह दवाई लाल, कहा अल्हम्दुलिल्लाह मालूम है टूट गया या फौत हो गया चोरी हो गया, कहा अल्हम्दुलिल्लाह। उन्होंने कहा हजरत जब वो मिला तब भी अल्हम्दुलिल्लाह और जब फौत हो गया गुम हो गया तब भी अल्हम्दुलिल्लाह। कहा देखो मियाँ जब वो लाल मिला था बहुत कीमती तो मेरे दिल पर कोई असर नहीं हुआ, अल्लाह की नेमत है, लेकिन उसकी वजह से दिल पे खुशी में झूम जाए, तो मैंने कहा अल्हम्दुलिल्लाह।
कि इस लाल का मोहब्बत का असर गालिब नहीं आया मेरे ऊपर। फिर मन में गुम हो गया, तब भी कहा अलहमदिल्ला, देखा हजरत समझ में नहीं आती, सब सुना सुनाओ, अरे सुना भाई अपने, कहा अलहमदिल्ला, गुम हो गया तब भी कहा अलहमदिल्ला, कहा हजरत जब मिला तब भी अलहमदिल्ला, और जब फौत हो गया तब भी अलहमदिल्ला, कहा उस वक्त जब मिला था तब भी मेरे अंदर किब्र नहीं आया था, और जब गुम हो गया तो हुजूर नहीं आया, अल्लाह की चीज़ से ले लिया। तो मैंने देखा अपनी कैफियत कि मिलने पर भी हद से तजावज़ नहीं किया, और गुम होने पर भी हर हुजूर को में तजावज़ नहीं किया, अल्हम्दुलिल्लाह। मोमिन तो अपने हाल में है, कहीं उसको सब्र करना है, कहीं शुक्र करना है, मिल गई कोई चीज़ शुक्र किया। अजमल अमलिल मोमिन, मोमिन का अजीब हाल है, इधा असाबत हो सर्रा शकर, जब उसको कोई अच्छी चीज मिलती है खुशी की तो शुक्र अदा करता है, और जो कोई चीज फौत हो गई मुसीबत आ गई तो सब्र करता है। तो शुक्र और सब्र ही तो सब बुनियादी चीज है, इस तरीक की बुनियाद सब्र और शुक्र ही पर है। ये दोनों चीजें हासिल हुई तो दोनों में अल्हम्दुलिल्लाह का, खाली शुक्र करो और कोई मुसीबत आ जाए तो वाबाला करो, तब ये नहीं है, कमाल नहीं है, कमाल दोनों में है, सब्र और शुक्र। बहरहाल मोमिन तो अल्लाह के अहकाम के ताबे है, तबीयत अबदियत के काबिल मोमिन कामिल लगता है। इबादत तो वो अमल है जिससे अल्लाह राजी हो जाए, इबादत इसको कहते हैं। अबदियत यह है कि जिसे बंदा राजी हो जाएगा, जो कुछ आए उसको कबूल कर ले, ये अबदियत है। बंदे का अमल करना अल्लाह के रजा के लिए ये क्या है, इबादत है। और अल्लाह की तरफ से कोई मुसीबत आई और बंदा राजी है, ये अबदियत है। अबदियत का मकाम इबादत से बढ़ा हुआ है। क़यामत में अबदियत तो रहेगी, इबादत नहीं रहेगी। इबादत का तालु सिर्फ इस जहां पर है, अबदियत का मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अबदियत निकल जाएंगे, बंदा अब्द है, इलाह नहीं होगा कोई इस बराबर में। दोस्तों अल्लाह ताला अपने फर्ज और कर्म से हम लोगों को सही रास्ते पर, कोई मुश्किल नहीं है, अल्लाह ताला हम सब लोगों को सही रास्ते पर चला दे। दीन सब्र है और शुक्र है, ये सब नेमतें अब भी मौजूद हैं। अजमल अमरी मोमिन, मोमिन के लिए अजीब इधर असाबत हो सर्रा गई नारा, जब खुशी की चीज़ कोई पहुंचती है तो अल्लाह का शुक्र अदा करता है, और जब मुसीबत आती है सब्र करता है, एक घोट पानी पीता है शुक्र अदा करता है। अल्हम्दुलिल्लाह अल्लज़ी जअलहु अजबन फुरातन बेरहमती वलम यजअलहु मिनहल उजाजन बेजुमला। हज़रत बाब रावी साहब तशरीफ लाए, बाब मोहम्मद अहमद साहब के हैं, क्या हजरत मौलाना मोहम्मद यूसुफ साहब बिनौरी ने हमको पानी पीने के बाद एक दुआ सिखाई है, तो क्या है दुआ भाई, यही दुआ अल्हम्दुलिल्लाह अजबन बेरहमती वलम यजअलहु मिनहल, ये शुक्र हुआ। लेकिन इतफाक ऐसा मुझा कि माटी वाले मदरसे में उसके हौज पर ये दुआ लिखी हुई मुझको याद थी, जब माँ अबरार हुसैन साहब ने बयान किया, माँ मोहम्मद अहमद साहब ने कि ये दुआ, मैं उसी पर जाने लगा था तो हौज पर ये दुआ लिखी हुई थी माटी वाले लालगुल में, अल्हम्दुलिल्लाह यजअलहु अजबन फुरातन बेरहमती वलम यजअलहु मिनहल वजाजते, तेरा शुक्र है कि तुमने इस पानी को मीठा और शीरी खुशगवार बनाया आप पर, और नहीं किया इसको अपने रहमत से आपने कर दिया हमारे गुनाहों की वजह से, हमारे इसको भक्ता खारा ये नहीं बनाया, करीम उधर दुआ अलहमदिल्ला अजबन फुरातन बेरहमती वलम यजाल मिनहन वजाजन बेजुर्म बनाया, ये है वलायत। वलायत वली नबी के ताबे होता है, पसरव होता है, पेशरव नहीं होता,
نبی پیشرو نہیں ہوتا, کیا پسرو ہوتا, پیچھے جاتا ہے, پسرو اور مقلد ہوتا ہے. ہماری خوبی اسی میں ہے ہمارا نام, کہ ہم نبی کے پیچھے پیچھے چلے چل چلے. بہت آسان ہے, اگر چھوڑ دیتے نبی نہ آتے اپنے طور پر کرو تو کوئی یوگی ہو جاتا ہے, کوئی پڑھائی ہو جاتا ہے, کیا ہو جاتا ہے. لیکن نبی خط مستقیم بھیج دیا ہے, اسی پہ چلنا ہے. پھر چلو گے سیدھے پہنچ جاؤ گے مندر مقبول تک. بولا جائے گا نہیں. یاد رکھو جو اللہ کے دوست ہیں ان کو نہ کوئی خوف ہوگا نہ وہ غمگین ہوں گے. یہ وہ لوگ ہیں جو ایمان لائے اور تقوی اختیار کیے ہوئے, یہ ولی ہے جو ایمان لائے اور تقوی, اسی تقوی کے حصول کے لیے رمضان کا روزہ ہے تاکہ ولی ہو جائے. ہم لوگ ولی ہونے کے لیے رمضان ہے, لال تتگن ہے کہ نہیں. روزے کی بنیادی روزے کی فرضیت کا سبب ہی تقوی کا حصول ہے. تو ولایت کا ایک دوسرے کا حاصل کرنا ہے. تقوی میں ذرا کمی رہتی ہے ہم لوگوں کے اندر, ذرا بہت ایمان تو رکھے ہوں گے, تقوی بھی رکھتا ہے تب ولی ہوگا, اسے میں نہیں ہوگا. گما کرو اللہ اولیاء, یاد رکھو جو اللہ کے دوست ہیں ان کو کونے خوف ہوگا نہ وہ غم گے. یہ وہ لوگ ہیں جو ایمان لائے اور تقوی اختیار کیے ہوئے ہیں, ان کے لیے خوشخبری ہے دنیوی زندگی میں بھی اور آخر زندگی میں خوشخبری. بچا رہتے اللہ کی باتوں میں کوئی تبدیلی نہیں ہوتی, یہی زبردست کامیابی ہے. نہ ولایت کے عمل میں کوئی تبدیلی آئے گی, نہ ولایت کے جزا میں کوئی تبدیلی آئے گی. ولی کا عمل یہ ہے, اس کی جزا کیا ہے؟ بشرا حدیریاں آخرت میں. ارے آگے بشرا. یاد رکھو کہ اللہ کے دوستوں پر نہ کوئی اندیشہ ناک واقعہ پڑنے والا ہے, اور وہ کسی مطلب کے فوت ہونے پر مغموم ہوتے ہیں, یعنی اللہ تعالیٰ ان کو خوفناک اور غمناک حوادث سے بچاتا ہے. اور وہ اللہ کے دوست وہ ہیں جو ایمان لائے اور معاصی سے پرہیز رکھتے ہیں. یعنی ایمان اور تقویٰ سے اللہ کا قرب نصیب ہوتا ہے, اور خوف و حضر سے ان کی محفوظیت رہنے کی وجہ ہے. خوف بھی کرتے ہیں تو اللہ محفوظ رکھتا ہے, تو ان کے لیے دنیوی زندگی میں بھی اور آخرت میں بھی من جانب اللہ خوف و حضر سے بچنے کی خوشخبری ہے. اللہ تعالیٰ کی باتوں میں یعنی وعدوں میں کچھ فرق نہیں ہوا کرتا, پر جب بشارت میں ان سے وعدہ کیا گیا ہے, جب بشارت میں اور وعدہ ہمیشہ صحیح ہوتا ہے, اسے عدم خوف اور عدم حضر لازم ہے. ولایت کے لیے عدم خوف اور عدم حضر غمگین بھی نہیں ہوں گے. اب اس کی بہت تشریح کیا ہے, تو سنا رہتا ہوں. پہلی بات یہ ہے کہ اولیاء اللہ پر خوف و غم نہیں ہوتا. اب اشکال ہوتا ہے, انبیاء بھی غم میں اور خوف میں مبتلا ہوئے ہیں, اولیاء بھی ہیں, کہ اس آیت کا کیا مفہوم ہے ابھی کو لکھنے ہیں. پہلے یعنی پہلی بات کہ اولیاء اللہ پر خوف و غم نہیں ہوتا, اس سے یہ مراد ہو سکتا ہے کہ آخرت میں حساب کتاب کے بعد جب ان کے مقام جنت میں داخل ہو جائیں گے تب ان کو خوف و غم نہیں ہوگا. دنیا میں نہیں بلکہ آخرت میں جب حساب کتاب ہو گیا اب وہاں کیا خوف ہے. وَلَكُمْ فِيهَا مَا تَشْتَهِي أَنفُسُكُمْ وَلَكُمْ فِيهَا مَا تَدَّعُونَ نُزُلًا مِّن غَفُورٍ. وہاں کیا ہے؟ وَلَكُمْ فِيهَا مَا تَشْتَهِي أَنفُسُكُمْ, تمہاری جو انکو چاہیں گے وہی ملے گا, جو کھانا چاہو گے جو سواری چاہو گے سب سامنے. وَلَكُمْ فِيهَا مَا تَشْتَهِي أَنفُسُكُمْ وَلَكُمْ فِيهَا مَا تَدَّعُونَ نُزُلًا مِّن غَفُورٍ, غفور رحیم کی طرف ملے گا. نہ کسی تکلیف اندیشہ خطرہ رہے گا. جب پہنچ گئے جنت میں تو آپ کوئی خطرہ نہیں, وہاں سے کانٹا بھی نہیں چوگے, وہاں ایسی دھوپ بھی نہیں ہوگی جس سے آپ کو تکلیف ہو, نہ ایسی سردی پڑے گی جس سے آپ کو رد ہو. گرمی اور سردی بھی معتدل, نہ کبھی
गर्मी कभी सर्दी होती रहता है, न महबूब मतलूब चीज के हाथ से निकल जाने का गम होगा। कोई महबूब चीज है मतलूब है वो निकलेगी, गुम नहीं होगी, नहीं तो जाते जाते गुम हो जाती बहुत सी चीज। बल्कि जन्नत की नेमतें दायमी और लाजवाल होगी, जन्नत की दायमी और लाजवाल होगी। जवाल है ही नहीं है, फना है ही नहीं, वो दारुल बका है, फना नहीं। मैंने कई जगह बयान किया है कि एक दरख्त है उस पर फल लगे हुए हैं जन्नत के, आपका जी चाहा जो फल को खा लें, दवाम को भी निकला रहे, आपने उस फल को फौरन राजा हुआ फल आ गया मुंह में, खा लिया आपने, मगर वो खुद बैनी, मगर वो फल बैनी उच्चैनी पर लगा हुआ होगा। जो फल आपने खाया वही फल है जिसको चाहा, जिसको खाया वही फल वहां चैनी पर लगा हुआ होगा। मैंने फ्रांस में बयान किया था, मैंने कहा दारू फना के लोग समझ भी नहीं सकते, तुम क्या समझे चावल वो बना ले कितना ऊंचा बना बना हो, चावल और चीज है, वो जो बनाने वाला था वो भी ऐसे बैठा हुआ था मुर्दा, क्योंकि सूरज माते जिंदा है ये, वो चावल जो बनाने वाला था मैं देख रहा यही यही बना है, पता दूर आदमी था कोई था नहीं, मरा हुआ था नहीं, ये तो तस्वीर थी बना रही माहिर है। मैंने कहा कितना कर जाए सब कर जाए, ये नहीं मिलेगा, जिस चीज को चाहा वही खाया, जो खाया वही चेहनी पर लगा हुआ रहा, क्योंकि अगर चेहनी से एक सेकंड के लिए भी जुदाई हो हाँ तो फराक बका के खड़ा होगा। ना मकतू होती वाला ममनुआ, जो मकतूआ होगा ना ममनू होंगे फल, दोस्तों वहां के फलों के यही हाल है, कोई चीज फरा चेहरे पर हजारों चेहरा आ जाएगा ना, लेकिन कोई चेहरा ऐसा नहीं होगा कि किसी दूसरे चेहरे से छिप जाए, सब जाए, लाखों चेहरे होंगे, क्योंकि जवाल वहां नहीं है। यहां तो एक इसमें औरत लगा दे, मर्द लगा दे, दूसरा लगा छिप जाएगा नहीं, लेकिन वहां का जितनी ही लगाओ उतनी उसका नूर बढ़ता जाएगा, और दोनों में हजारों में इम्तियाज बाकी रहेगा। न किसी तकलीफ परेशान होता है, न किसी महबूब मधुर चीज के हाथ से निकल जाने गम होगा, बल्कि जन्नत की नेमतें दायमी और लाजवाल होंगी। इस माने के एतबार से तो मजमून आयत पर कोई इश्काल नहीं, जन्नत की नेमतों के बारे में ये कहा गया, कोई सवाल उसके अंदर नहीं होगा। लेकिन ये सवाल जरूर पैदा होता है, इसमें औलिया अल्लाह की खुसूसियत क्या रही, सभी को जन्नत में सब मिलेगा, अब फिर उसके बाद लोग इसी हाल में होंगे। हाँ ये कहा जाता है कि जो लोग अंजाम कार जन्नत में पहुंच गए वो सब औलिया अल्लाह कहलाएंगे। अब आपको क्या फर्क करने के, जो जन्नत में पहुंच गए वो यहाँ जो औलिया है थे वो भी पहुंचेंगे, जो आज खुद खूब अमल अमल करके गए वो भी पहुंचेंगे, ये अल्लाह की शान है पहुंचाने की। बल्कि तमाम अहले जन्नत जिनको जहन्नम से निजात मिल गई वो इसी हाल में होंगे। हाँ ये कहा जा सकता है कि जो लोग अंजाम कार जन्नत में पहुंच गए वो सब औलिया अल्लाह ही कहलाएंगे, दुनिया में उनके अमाल कितने ही मुख्तलिफ रहे हों मगर दुखुली जन्नत के बाद सब के सब अल्लाह के वली हो गए, अल्लाह के वली। मैंने जन्नत में जाती नहीं, जन्नत में जाना कितनी बदकार हो, जो जन्नत में चला गया अल्लाह का वली हो गया। लेकिन बहुत से मुफस्सिरीन ने फरमाया कि औलिया पर खौफ और गम न होना दुनिया व आखिरत दोनों के लिए आम है, और औलिया अल्लाह की खुसूसियत यही है कि दुनिया में भी वो खौफ और गम से महफूज हैं और आखिरत में भी उन पर खौफ और गम न होता तो सभी जानते हैं इनमें सब अहले जन्नत दाखिल हैं। मगर इन पर हालात वाकयात के अतबार ये इश्काल है, दुनिया में तो ये बात मुशाहदे खराब है, क्योंकि औलिया अल्लाह तो क्या अंबिया भी दुनिया के गम में मुबतला किए गए महफूज नहीं है, बल्कि उनका दुखूल खौफ व खशियत औरों से ज्यादा ही होता है, जैसा कि कुरान करीम गए हैं इन्नमा यख्शल्लाह मिन इबादिहिल उलमा, ये अल्लाह ताला से पूरी तरह उलमा ही डरते हैं, और दूसरी जगह में और अल्लाह ही का ये हाल है वल्लदीन हुम अज़ाब जहन्नम मुशफिकून, इन कहते हैं यानी ये लोग अल्लाह के अज़ाब से हमेशा डरते रहते हैं क्योंकि उनके रब का अज़ाब
ऐसी चीज नहीं जिससे बेखौफ हुआ जाए, डर नहीं। दूसरी बात, वाकयात भी यही है, जैसा कि शमारे तिर्मिज़ी के हदीस में है, रसूल करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अक्सर हालात में मुतफक्किर और गमगीन रहते थे भी। और आपने खुद फरमाया कि मैं सबसे ज्यादा खुदा ताला से डरता हूं, तो डर तो साबित हो गया। जब नबी डरता है लाखों और आदमी रनू के, तो क्या मतलब होगा, समझ इश्काल होता है। उसका जवाब दिया, साहब कराम में सबसे अफजल हजरत सिद्दीक और फारूक आलम है, और तमाम साहबा और ताबीन अवलिया अल्लाह की गिरिया वजारी और खौफ आखर कमाकर बेशुमार हैं। तो डरते हैं, खौफ रहते हैं, डरते हैं, रातों में रोते हैं कि अल्लाह ताला हमको अल्लाह से बचा। इसी रूह मानी जो अल्लामा आसू हैं, उन्होंने फरमाया कि हजरत अवलिया का दुनिया में खौफ और गम से महफूज होना इस एतबार से है कि जिन चीज़ों के गम खौफ और गम में आमतौर से अहल दुनिया मुबतला रहते हैं, कि दुनियावी मकासिद आराम और राहत इज्जत और दौलत में जरा भी कमी हो जाने पर मरने लग रहे हैं, उनको ये नहीं होता। कोई चीज़ कमी हुई उसके वजह से बहुत ज़्यादा मुस्तर परेशान नहीं होते, ये मतलब है कि उन पर भी अजाब, उन पर भी आफत आती हैं, बलाएँ आती हैं, रंज व गम भी होता है, लेकिन आम लोग उतना नहीं होता, बल्कि वो इंतजार पर रहते हैं। यानी कोई बात हो गई, हम ही रह गए थे, या मालिक की बिना पर अल्लाह ने अल्लाह भेज दिया हमको, तरह तरह के सवाल पैदा होते हैं, ये नहीं करते, बस अल्लाह ने भेज दिया हम राजी हैं। रजीना कृष्ण चल जब बार फीना है ना, रजीना तली का शोर है, शेर है, रजीना कृष्ण चल जब बार फिर हम अल्लाह के तकसीम से राजी हैं, चाहे अमल से रखें चाहे खौम में रखें। उसे बचने की तदबीरों में रात नहीं खोए, अगर थोड़ी सी मुसीबत हुई तो रात दिन उसके दूर करने में खोए जाते हैं। और ये अल्लाह का मकाम इन सबसे बड़ा तर है, उनकी नज़र में दुनिया की फानी इज्जत व दौलत और राहत और आराम कोई चीज़ है जो कि हासिल करने में सरगर्दा नहीं होते, हासिल करते हैं सरगर्दा नहीं होते। आज मेरे उपी तलब हदीस है, तलब में इजमाल इख्तियार करो, उसकी तफसील यही लिखी हुई है कि बहुत ज़्यादा उनमें मुनहमक ना हो जाओ। इजमाल है, इजमाल की मतलब नहीं लिखा, बहुत मतलब लिखा उसमें कि अजमेरू फिर तलब, यानी दूसरी चीज़ों के तलब में इजमाल इख्तियार करो, ऐसी कोशिश ना करो कि उसी को होकर आ जाओ। रहमान जिसके हाजिर करने में सरगर्दा हूँ, और न यहाँ की मेहनत और कुल्फत और रंग कुछ काबिल इल्तफात है जिसकी मुदाफात में परेशान हूँ, बल्कि उनका हाल ये होता है न शादी दासान है, शादी में बहुत से ज़्यादा खुश होते हैं, न गमी में बहुत ज़्यादा गम होते हैं, अपने आप में रहते हैं, शादी में भी अपने हाल पर और गमी में भी इतदाद पर। अल्लाह से निशानियों की आजमत और मोहब्बत और खौफ और खशियत इन हजरात पर ऐसी छाई होती है, उसके मुकाबले में दुनिया के रंज व राहत सूद व ज़िया पर पले कहाँ की ख्वाहिशें भी नहीं रखते, सब आता है उन पर अल्लाह की बात। दूसरी बात और ये अल्लाह की तारीफ उनके अलामा से लाई है, और ये अल्लाह जमा है कहते हैं देखिए। दूसरी बात औलिया अल्लाह की तारीफ है उनकी अलामात से मुतल्लिक है, औलिया वली की जमा है, लफ्ज़ वली अरबी जबान में कुर्ब के माने में आता है, दोस्त व मुहिब के माने में भी अल्लाह ताला के कुर्ब व मोहम्मद का एक आम दर्जा तो ऐसा है कि दुनिया का कोई इंसान हैवान भी उसे मुस्तरा नहीं है, हैवान भी गाय बैल ये भी रखते हैं कि हमारा कोई रब है, ये नहीं है, जौकी चीज बता रहे हैं। इससे दुनिया का कोई इंसान है हैवान बल्कि कोई चीज भी मुस्तसना नहीं है, अगर ये कर्म न हो तो सारे आलम में किसी कोई चीज वजूद में नहीं आ सकती, अल्लाह के कुर्ब ही वैसे वजूद में जो चीज आती है वजूद में, अगर खुदा न चाहता ताल्लुक उसे ना होता तो वजूद में आती ही चीज, कहते हैं सारे कोई चीज वजूद ही में नहीं आती, तमाम आलम के वजूद की असर इल्लत वही खास है अल्लाह ताला से, जितनी चीज़ें हैं चाहे सांप हो बिच्छू हो कुछ भी हो
सबका तालुक अल्लाह से है और उसको हक ताला शानों से हाजिर है। वो इस रब की हकीकत को ना किसी ने समझा और ना समझ सकता, कैसा कुर्ब है कैसा ताल्लुक है ये नहीं समझ रहा, इतना समझो क्या है सबका ताल्लुक। मगर एक बेकैफ रास्ता होना यकीनी है, हर शख्स का खुदा से एक रब बेकैफ उसकी कैफियत नहीं बता सकता वो, लेकिन है रब। मुफ्ती शबीर दिख रहे नहीं बहुत अहमियत से दिख रहे हैं, मगर लफ्ज और यादा में ये दर्जा वलायत का मुराद नहीं है, बल्कि वलायत मोहम्मद और कुर्ब मोहम्मद, जिन लोगों की ये कुर्ब हासिल हो वो औलिया अल्लाह कहते हैं। इतना कुर्ब ये वलायत औलिया अल्लाह नहीं कहा, बल्कि खास कुर्ब और खास मोहम्मद अल्लाह ताला से हो जाए तो ये समझ जाता है औलिया अल्लाह हमको कहा जाता है। जैसा कि एक हदीस कुर्सी में है, अल्लाह ताला का इरशाद है कि मेरा बंदा नफिल इबादात के जरिए मेरा कुर्ब हासिल करता रहता है, यहाँ तक मैं भी उससे मोहब्बत करने लगता हूँ, और जब मैं उससे मोहब्बत करता हूँ फिर मैं ही उसके कान बन जाता हूँ, और जो कुछ सुनता है मेरे जरिए सुनता है, मैं ही उसकी आँख बन जाता हूँ, और जो कुछ देखता है मुझसे देखता है, मैं ही उसके साथ पाँव उसका हाथ पाँव बन जाता हूँ, जो कुछ करता है मुझसे करता है। मतलब उसका यह है कि उसकी कोई हरकत और सुकून और कोई काम मेरी रजा का खराब नहीं होता। उस दर्जे पर जब पहुंच जाता है तो उसको ये मकाम उसका हासिल होता है। इन वलायत खास अपरासा है और इन और इस वलायत खासा के ये वलायत खासा है और इस वलायत खासा के दर्जात बेशुमार हैं। कौन कितना बड़ा वली है सब और गैर मुतराई है, उसका आला दर्जा अम्बिया सलाम, इस पूर्व मोहम्मद का आला मकाम अम्बिया को हासिल होता है, क्योंकि हर नबी का वली अल्लाह होना, हर नबी का वलीउल्लाह होना लाजिम है। अल्लाह का वली है इस बिना पर बनाया गया है। इसमें सबसे ऊंचा मकाम सैयदुल अंबिया नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का है, और अदना दर्जा उस वलायत का वो है जिसको सूफिया कराम के इस्लाम में दर्जा फरा कहा जाता है, जिसका हासिल यह है कि आदमी का कल्ब अल्लाह ताला की याद में ऐसा मुस्तगरक हो जाए कि दुनिया में उसकी किसी मोहब्बत पर गालिब ना रह पाए। बस ये मोहब्बत ऐसी अल्लाह से हो जाए कि दुनिया की मोहब्बत पर गालिब ना रह पाए, और अम्बिया को जो मोहब्बत है उसका तो तसव्वुर ही नहीं रहता। बहरहाल बहुत तफसील से उसू किया है, अल्लाह ताला हम सब लोगों को वलायत के दर्जा सी फरमाए। जितना इतना समझ में ना आए तब भी ये समझें, अल्लाह से दुआ करें कि अल्लाह ताला हम लोगों को सबको वली बना दे, अल्लाह शरीफ की बरकत से बाहर बज जाए कि गाड़ी भी जा रहे हैं अल्लाह ताला दिन उसमें देखा हमने, अल्लाह ताला हम सब लोगों को अपना वली बना दे। अगर कि हम इसराग नहीं वली वलायत वाले काम की तौफीक मरहमत फरमाए। सबसे आला दर्जा वलायत लिखा आगे अल्लाह के जिक्र, जिक्रुल्लाह की कसरत, सालिहीन की सोहबत। माँ अब्दुल गनी फरमाए अल्लाह कहते हैं यामतुल्ला वकू मसादिन, कहा ये एक नुस्खा है वलायत का, एक नुस्खा है। माँ अब्दुल गनी साहब फरमाते थे अल्लाह वकू मसादिन, अल्लाह का तकवा इख्तियार करो और तकवा किसे हासिल होगा सादिकीन की तौबत से। मकसूद भी बता दिया और तरीक भी बता दिया, तो माँ अब्दुल गनी साहब इसे बहुत तस्वीर करते थे। अल्लाह हम सब लोगों को इस दौरे से माला माल फरमाए, आफियत अता फरमाए, और अल्लाह शरीफ में दुआ करो कि हम सब लोगों को वलाए एक खासा का मकाम हासिल हो जाए। दुआ करने में क्या है, दुआ जरूर करना चाहिए। यहाँ तो इसीलिए इसी जगह पर इसीलिए आ जाता है, जो वलाए तो वही कान है, वही कान है फासकन मोमिन अल्लाह का वली, वही कान अगर सिर्फ फासिक हो काफी नहीं है, जिंदगी नहीं फासिक है, बाद कर दिया बाद इसी बात गलत किया लोगों ने, वही कहा ना फासिकत फांसी फाजिर है ये अल्लाह से डरता है, उसके दिल में ईमान है, उसका ईमान ऐसा है बकौल बुजुर्ग के कि अगर उसके ईमान को जाहिर कर दिया जाए तो सारा आलम रोशन हो जाए सूरत आफ्ताब बना। अदना मोमिन ये लिखा अदना मोमिन का यह है, उसे उसी का तर्जमा किया मा थानवी ने तर्जमा किया उस किताब का। देखा बहर अल्लाह ताला के फजल करम से मजमून जहन में आया कि वलायत आज पढ़ा भी गया था अल्लाह ने, और मैंने कहा इसी पर कुछ बयान किया जाए।
पूरा हाजिर बहुत लिखा है, हाजिर क्या बयान कर सकता हूँ, लेकिन जितना बयान है।